तो गाइस शुरू करते हैं एक और नया वीडियो के साथ। मैप है मिरामा टूर्नामेंट का सेकंड डे और सेकंड डे का थर्ड मैच यानी कि लास्ट मैच। और परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो पिछली बार टीम जीएमटी ने अच्छा खेला यहाँ पे, और टीम इन्वेडर के वाइल्ड कैट ने अच्छा किल निकाला, अच्छा प्लेस पॉइंट निकाला अपनी टीम के लिए। टीम ईटीआर उतर चुके हैं और हमारे 77 अलाइव। 3 प्लेयर्स नहीं आए हैं यहाँ पे, एलडे एक्सेप्ट के 2 प्लेयर, बाकी एक पता नहीं कौन है। टीम सिंह पिकाडो जा रहा है। टीम टीआर, टीम अली, टीम को अली जुल्फी यहाँ पे नॉक हो चुके हैं गाइस। ना जल्दी फाइट कहाँ पे? अली जुल्फी फिनिश बाय एस एस जे टू कोहान। जोन बन चुका है गाइस यहाँ पे। जल्दी जल्दी लूट करके निकलो गाइस। सिंगे पंचुक ने यहाँ पे एक नॉक निकाला। फिनिश भी करा इसी के साथ सिंगे पंचुक। 1 पॉइंट लेता हुआ अपनी टीम के लिए। यहाँ पे एलिस मल्ला नॉक हो चुके हैं। जंगली रेगा ने यहाँ पे सिंगेस मल्ला को यहाँ पे नॉक कर चुके हैं गाइस। फिनिश इसी के साथ फिनिश। द क्रूड ने आर मर्फी को नॉक कर दिया गाइस। इतना अर्ली फाइट। जंगली रेगा 3v3 बचता हुआ। एक एक कैजुअलिटी, एक एक पॉइंट दोनों को। टीम एफएसएन भी आस पास है गाइस। थोड़ा मुश्किल है यहाँ पे। स्मल्ला नॉक पड़े हुए यहाँ पे। रिवाइव दिया जा रहा है। अली जुल्फी फिनिश हो चुका है इनका। द टॉप गाय ने यहाँ पे नॉक किया आर मर्फी को। आर मुदस्सिर द ग्रूट एक किल निकालता अपनी टीम के लिए। टीम प्राइम और टीम रेड यहाँ पे फाइट हो चुकी है और आर मस्त नॉक हो चुके हैं यहाँ पे भाई। 10 को भी फिनिश करेंगे इसी के साथ। स्कूबी 1 पॉइंट निकालता हुआ अपनी टीम के लिए। यहाँ पे सिंगे का एक नॉक हो चुका है। थ्री वी वन का सिचुएशन बचता हुआ। प्लेस पॉइंट निकलना चाहेंगे आर मुदस्सिर। अकेले बचे हुए यहाँ पे। फॉल बैक।
ये नेट कुछ करता है। ये तोकियान बाजी नोक। सही नेट फेंका, सही टाइमिंग। सिंकिर गैलतवार। जेना स्पार्टन ने यहाँ पे जहीदी को नॉक कराया। गेरियल नॉक हो चुके हैं जंगली रेगा द्वारा, और फिनिश इसी के साथ फिनिश। डफलेचेफ डफलेचेफ अथर। रेगा ने 2 पॉइंट निकाला अपनी टीम के लिए यहाँ पे। सिंगे पुंसोक अकेले बचते हैं अपनी टीम में। अपनी टीम को लीड कर रहे हैं सिंगे पुंसोक। रिवाइव होंगे। टीम एफएसएन भी आसपास ही है गाइस, देखते हैं। पुश कर रहे हैं यहाँ पे सिंगे पुंसोक पर। रेगा को स्पॉट कर लिया, और ये नॉक हो सकता था यहाँ पे रेगा। अथर अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे रेगा को नॉक किया है यहाँ पे सिंगे पुंसोक ने। अथर क्या कर पाते। यहाँ पे रूट अल्ट्रा नॉक हो चुके हैं। एस एस जे टू को, हान को यहाँ पे मैट्रिक्स ने नॉक करा। रूट अल्ट्रा फिनिश, स्मोक करने की कोशिश यहाँ पे। और ये सिंगे पुंसोक का अच्छा स्प्रे अथर को इंस्टेंट फिनिश करा। 2 पॉइंट निकलते हैं अपनी टीम के लिए। रेगा का 3 किल, तो बयानबाजी का 0। जेना स्पार्टन ने किल निकाला अपने, एक पॉइंट निकाला अपनी टीम के लिए। सिंगे पुंसोक हील कर रहे रहेगा। एफिसन ओपन में यहाँ पे गाड़ी की तरफ बढ़ रहे। सिंगे पुंसोक नॉक निकल सकता है। नो चांस। टीम एफिसन यहाँ पे बढ़ता हुआ। जाइनन जनन साइको यहाँ पे नॉक हो चुके हैं। सिंगे पुंसोक फॉल बैक कर रहे हैं। 4 टीम पिकाड़ों में। मैड हंटर ने यहाँ पे रेगल्टोस को किया नॉक। रिपल बैक भी नॉक करा यहाँ पे मैड हंटर ने। कौम का पुल्ला भी नॉक यहाँ पे। रिबल बैग नॉक हो चुके हैं। फिनिश करा यहाँ पे मैड हंटर ने। 3 पॉइंट निकालता हुआ अपनी टीम के लिए। अपोजिट टीम का बचा है सब 0, 1 किल के साथ। बीएमएक्स आर्चर को नॉक कर चुके हैं यहाँ पे एफएसएनओस। स्मल्ला ने नॉक निकाला अपनी टीम के लिए। फिनिश करना होगा इंस्टेंट स्मल्ला को। फॉल बैक कर रहे हैं सब 0। नहीं, स्पॉट कर रहे हैं यहाँ से। साइको को स्पॉट कर लेते हैं, इंस्टेंट फिनिश करेंगे यहाँ पे सब 0। 1 किल निकालता। 2 पॉइंट 2 1v2 का सिचुएशन गाइस।
जंगली रेगा ने यहाँ पे MD-S14 को नॉक कर चुके हैं। मैट्रिक्स ने यहाँ पे दद्दू को किया नॉक। रेगा ने भी MX आर्चर को नॉक किया। प्ले जोन से लद्दाख H नॉक हो चुके हैं यहाँ पे। तो बयानबाजी मैट्रिक्स टीम मिली को 4 पॉइंट। लद्दाख नॉक पड़ा हुआ है और इनके ऊपर है टीम MR। तो बाजी ने जेना स्पार्टन को यहाँ पे नॉक कर दिया है। जंगली रेगा ने SRTN मड़े को नॉक करा। पीछे से फायर चल रहा है गाइस। लद्दाख नॉक होंगे यहाँ पे, फिनिश होंगे शायद। अच्छा रोटेशन गोकू का यहाँ पे। फायदा ही नहीं है यार सपोर्ट करते हुए यहाँ पे। दो एक तीन 3 पॉइंट। सिंगे पुंचुक अकेले बचे हुए हैं, सेफ हैं फिलहाल। टीम NND टीम TNT आसपास है। FSN नर्ड जंगली रेगा का 6 किल यहाँ पे। 7 पॉइंट टीम तोगैन को। गोकू यहाँ पे नॉक हो चुके हैं। इनके अपोजिट है FSN। बाजी नॉक हो सकते थे। रेगा को सपोर्ट कर लिया यहाँ पे FSN बैक ने। नेट रेगा का नेट कैंसिल करा। यहाँ पे एसर ने मुख्तार मेक को नॉक कराएगा इस। ड्राको ने यहाँ पे रियाज को नॉक किया। ड्राको का एक किल। एसर नॉक हो चुके हैं गाइस यहाँ पे। वन ऑफ ऑल फिनिश। 4 पॉइंट यहाँ पे टीम एलडी को। टीम प्राइम 2 पॉइंट निकाल चुके हैं अपने टीम के लिए। बॉल वेक कर रहे हैं। इनका फाइट होगा टीम इन्वेडर।
रिच पे क्या फाइट होगा यहाँ पे? लड्डी मैक्स ने एमआर गोकू को यहाँ पे नॉक कराएगा। देखते हैं जरा। 1v4 1v4 फाइट, मे बी 1v4। मैक्स ने फिनिश करा यहाँ पे 4 किल। टीम एमआर इसी के साथ खत्म। क्या पेल गया लोंडा। दस कूबी ने यहाँ पे एसर को नॉक कराएगा। ड्रागो फ्लैंक पे बहुत ज़्यादा। टीम प्राइम और एलडी के फाइट देखने को मिलेगा हमें यहाँ पे। हल्का सा डैमेज पे इनको। यार वाहिद ने नेडर रेकॉन को यहाँ पे नॉक कराया। यस, रिवाइव तो ढूंढे। ओम पे ओम चल रहा है गाइस। डिस्टेंस फाइट यहाँ पे पुश नहीं कर सकते। और टीम्स दोनों की बात करें जो दोनों ही अच्छे टीम्स, टीम ईटीआर और टीम इन्वेडर। एसर ने यहाँ पे दावलपा को नॉक किया। क्या ये पुश करेंगे? नहीं, मूव कर रहे हैं जोन की तरफ। रिवाइव होंगे। डिस्टेंस फाइट लौंडे। फंस चुके हैं यहाँ पे लड्डी सर और पेन। ओ भाई, मूव करना होगा यहाँ पे जल्द जल्द से जल्द। दोनों टीमों को जोन की तरफ मूव करना होगा। टीम प्राइम मूव कर चुके हैं गाइस। यहाँ पे गॉड किंग गाड़ी को निकालता हो जाए। जोन की बात करी जाए तो टीम सिंगे पुंचोक जोन के बीचों बीच। यहाँ पे एफिसन और एली के बीच फाइट हो सकता है गाइस। प्राइम और टीम एलडी मूव कर रहे हैं जोन की तरफ। यहाँ पे फाइट हो सकता है। टीम जीएनडी ना 0 किल के साथ। जीएनडी डैन सॉरी। इस गाड़ी को स्पॉट कर लिया यहाँ पे। पंचर करो गाड़ी को। टीम जीएमडी वालों ने पिछली बार चिकन निकाला पिछले गेम में। यहाँ पे एफिसन बेक ने निकाला नॉक। एफिसन मन्ना अकेले बच्चे हैं, फॉल बैक कर रहे हैं जोन की तरफ। बर्फी शेष ने यहाँ पे एक्सटेन चीरो को नॉक करा। ओम्स
आर मुदस्सिर ने परविशेष को किया है फिनिश शायद। यस, किल निकालता हुआ, पॉइंट निकालता हुआ, एक एक करके अपनी टीम के लिए। रेड रशर मुदस्सिर अकेले बचे हुए हैं। टीम में लड्डी भी इनके आसपास हैं। मैक्स ने अच्छा किल निकाला, अच्छा पॉइंट निकाला अपनी टीम के लिए। एमआर के पूरे स्क्वाड को ख़त्म कर दिया अकेले। रेड जोन नुकसान दे सकता है यहाँ पे। मूव करेंगे ये लोग। यस, डुओ स्क्वाड खेल रहे हैं ये लोग। टेयर फायर्स बढ़ते हुए आगे। डिस्टेंस नॉक निकालने की कोशिश करेंगे यहाँ पे ईटीआर फायर्स। मुदस्सिर के पास अच्छा एंगल है शायद। नहीं, रिस्क नहीं ले रहा है यार। टीम लड्डीन के पीछे मूव कर रहे हैं जोन की तरफ। यहाँ पे प्राइम भी इनके आसपास ही हैं। स्पॉट कर ले यहाँ पे टीम प्राइम। मुदस्सिर यहाँ पे। ड्रैगो नॉक हो चुके हैं गाइस। फ्लैंक पे थे लड्डी ड्रैगो। क्या ये लोग फाइट लेंगे? रोटेशन चल चुका है गाइस जोन की तरफ। डिस्टेंस पे देने की कोशिश क्या कर पाते हैं यहाँ पे, लेकिन मैक्स ने यहाँ पे दाल पाकर नॉक निकाला। एटीआर वाहिद का हेल्थ खाया यहाँ पे इन्वेटर एनिमी दोबारा। हर तरफ फाइट चल रहा है। देखते हैं। फिनिश हो चुके हैं दावल पर। यस, मैक्स ने निकाला एक किल अपनी टीम के लिए। मैक्स अच्छा खेल रहा है यहाँ पे। द ग्रूड ने कोड किंग को नॉक किया यहाँ पे। ईटीआर वाहिद भी नॉक हो चुके हैं। सिंगे पुंसुक अकेले बचे हैं अपनी टीम के। एसर ने यहाँ पे डोम गाय को नॉक करा। इसी के साथ और एक किल पेन को नॉक करा यहाँ पे ग्रूट ने। स्पॉट कर लिया ग्रुप को। ग्रुप नॉक हो चुके हैं गाइस। 10 को भी अकेले बचते हुए अपनी टीम का। और गॉड किंग नॉक पड़े हुए हैं। एसर क्या करेंगे? मूव करेंगे शायद। 6 पॉइंट मूव करेंगे जोन की तरफ। गॉड किंग जोन से फिनिश हो चुके हैं। इन्वेटर एनिमी ने यहाँ पे नॉक निकाला। एफएसए नॉक पड़े हुए यहाँ पे फिनिश होंगे। जोन का डैमेज कर जीएमटी निंजा ने रिगन को नॉक किया। एफएसएन बेक भी यहाँ पे फिनिश हो चुका है गाइस। इन्वेटर सिर्फ 2 किल निकालता हुआ अपनी टीम के लिए। और पॉइंट की बात करी जाए तो 3 पॉइंट। आर मुदस्सिर क्या कर रहे हैं? उसको फिनिश करा। अकेले बचे हुए। मैच का टच पे यहाँ पे सर फिनिश हो सकते हैं।
मैच बढ़ते हुए आगे। मेट हंटर है एसर के पीछे। सही नेट साबित हो सकता था यहाँ पे। 1 HP बचता है इनके पीछे है यहाँ पे टीम जेनन के मेट हंटर और जेनन रेहान। यहाँ पे जंगली को नॉक करा इन्वेडर एनिमी ने। वाइल्ड किड ने जंगली को यहाँ पे फिनिश करा। रेगा अच्छा खेल रहा था, 6 किल्स निकाल चुके थे। एसर फंस चुके हैं यहाँ पे टीम जेनन और टीम एलजेडी एक्सएफ के बीच। यहाँ पे एलजेडी मैक्स को नॉक करा यहाँ पे ईटीआर वालों ने। टीएनटी वाले मूव कर रहे हैं जोन की तरफ। ईटीआर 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 फैस्ट नॉक हो चुके हैं गाइस। ओ भाई 1 2 3 4 टीम कवर दे रहे हैं टीआरएस बेस्ड। एसर के पीछे मैंने एसर मूव करता हुआ जोन की तरफ। रेहान स्प्रे करे तो यहाँ पे एसर फिनिश हो सकता है गाइस। गाड़ी से मूव कर रहा है यहाँ पे जेनन। एसर ने सपोर्ट करा है जेनन और इसी के साथ नॉक निकाला। फिनिश भी करेंगे। यस, 1 पॉइंट निकालता हुआ अपनी टीम के लिए। पापा रंजीत नॉक हो चुके हैं गाइस टीआरएस बीच द्वारा। यहाँ पे इंटेंस फाइट चल रहा है यहाँ पे। पापा रंजीत को फिनिश करा यहाँ पे टीआरएस बीच ने। टीएनटी मंबा को यहाँ पे नॉक करा। नेट से MU3 को भी नॉक करा एनएमडी सॉरी एनएमडी MU3 यहाँ पे जेएमडी डैन ने फिनिश करा। इन्वेडर वाले टीम इन्वेडर आरआर मुदस्सिर टीआरएस बीच। नेक्स्ट जोन बना है, बिल्कुल ओपन में बना है गाइस। और ये सिंगे पुंसोक नॉक हो चुके हैं, फिनिश हो चुके हैं। सिंगे पुंसोक अकेला बचा हुआ था अपनी टीम का। टीम जीएनडी स्प्रे दे रहे हैं। फुल स्क्वाड आरआर मुदस्सिर अकेले हैं और ऑलमिन का 3। ये लोग 2 स्क्वाड अच्छा खेल रहे हैं। टीआरएस बीस्ट यहाँ पे फिनिश हो चुका है गाइस एलआरटी मैच द्वारा। यहाँ पे इन्वेडर एनिमी भी नॉक हो चुके हैं। नहीं, इन्वेडर जीएमडी निंजा नॉक हो चुके हैं। फाइट ही फाइट चल रहा है। मैच फिनिश होगा यहाँ। ये सर अकेला बचता हुआ और ये फ्लक्स ने सपोर्ट कर लिया है। क्या फाइट चल रहा है यहाँ पे। ये सर फिनिश हो चुका है गाइस। इन्वेडर सिर्फ टीम इन्वेडर अच्छा खेल रहे हैं। वाइल्ड किड नॉक हो चुके हैं। यहाँ पे रिवाइव होना थोड़ा मुश्किल है गाइस क्योंकि डिस्टेंस पे हैं ये लोग। जीएमडी वाले अच्छा खेल रहे हैं, पिछली बार भी इन्होंने चिकन निकाला था। इन्वेडर रिकन भी यहाँ पे नॉक हो चुके हैं। नेट पे नेट डाला जा रहा है गाइस। वाइल्ड के रिवाइव होंगे। यस, जीएमडी का फुल स्क्वाड बचा हुआ है। यहाँ पे ऑलमिन की टीम 2 वाइल्ड किड को फिर से नॉक कराया यहाँ पे।
सिर्फ अकेले बचता है। और में नॉक हो चुके हैं जीएमटी कोको। टीम फ्लक्स ने यहाँ पे इन्वेडर रिकॉन को फिनिश करा है गाइस। टीम जीएमटी चिकन लेगा शायद। इन्वेडर एनिमी को फिनिश करा है यहाँ पे जीएमटी कोको ने। और में रिवाइव होंगे, वाइल्ड कैट भी रिवाइव होंगे। क्या इंटेंस फाइट चल रहा है भाई। देखते हैं क्या कर पाते हैं। जीएमडी निंजा को नॉक करा है यहाँ पे। यस, निंजा फिनिश होंगे, वन नॉक होंगे यहाँ पे इन्वेटर। यस, नॉक निकाला इन्वेटर ने। जीएमडी, टीम जीएमडी फिनिश हो चुके हैं गाइस। 2v2 बचता हुआ यहाँ पे। ओल्ड में नॉक हो चुका है इन्वेटर वाइल्ड केट द्वारा। पुश करेंगे यहाँ पे, जल्द से जल्द पुश करेंगे, करना होगा भाई। इसी के साथ टीम इन्वेडर को चिकन मिल चुका है गाइस। किल की बात करी जाए तो सिरप का 6 किल, इनिमी का 2 किल, वाइल्ड केक का 1 किल और रेकन का 1 किल। और हैशटैग 2 पे है हमारे हॉकाई, टीम हॉकाई। फ्लक्स के 2 किल और मैन का 4 किल। और थर्ड पे है टीम जीएमडी। जीएमडी वाले अच्छा खेल रहे हैं गाइस, पिछली बारी भी चिकन निकाला इन्होंने। और चौथे पे है टीम एलजटी। किल की बात करी जाए तो एसआर का 6 किल, कोडकिंग का 1 और ड्रैगो का 1। रेड रशर हैशटैग 5 पे। दो स्क्वाड अच्छा निकाला यहाँ पे। मैक्स का अच्छा क्लच था यहाँ पे। इसी के साथ ख़त्म होता है गाइस ये वाला मैच भी। मिलते हैं कल वाले मैच में। थैंक यू गाइस।